जगत छेत्री, मैं सिक्किम पुलिस से हूँ। अभी मेरा ड्यूटी यूएसए में सही हूँ। ये मेरा प्रॉब्लम 2014 से हो गया। वेलकम फ्रेंड्स, मेरा नाम डॉक्टर जीतू मिश्रा है और मैं कायरोप्रैक्टर हूँ एक्टिव प्लस पे। आप सब मुझे जानते ही होंगे, तो मैं आज एक बहुत कॉमन सा टॉपिक लेके आया हूँ, बट इतना भी कॉमन नहीं है जितना कि आप सब लोग जानते होंगे। हम सब ने देखा है कि लॉकडाउन की वजह से हम सब घर पे बैठे हुए हैं और कुछ ना कुछ काम वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं। काफ़ी लोगों की दिक्कत इतनी ज़्यादा वर्क फ्रॉम होम की वजह से बढ़ गई है कि वो हमसे ये भी पूछने लगेंगे कि हम कौन सी चेयर यूज़ करें, कौन सी टेबल यूज़ करें, क्या परफेक्ट पोस्चर है काम करने का। और इन सब का आंसर तो यही है कि अच्छी सी चेयर खरीदें, अच्छा सा टेबल लें जिस पे आप कंफर्टेबली बैठें। एक अच्छी चेयर आपकी कम से कम 15-20,000 रुपीज़ से स्टार्ट होती है और एक अच्छी टेबल आपके हाइट के हिसाब से, आपके फुट रेस्ट के हिसाब से आपको पाँव रखने की जगह मिलनी चाहिए। और अगर आप जितने ज़्यादा टाइम टेबल पे या चेयर पे स्पेंड करना चाहते हैं तो प्लीज़ ये बिल्कुल ना करें, आप बीच बीच में उठा करें। और इस लॉकडाउन में एक बहुत कॉमन सी चीज़ होने लगी है जो हम सब लोगों में देख रहे हैं। ये लोग ऑफिस पहले भी जाते थे, 8-8 घंटे पहले भी काम करते थे, बट गलत पोस्चर में बैठने से, गलत चेयर पे बैठने से, और कई लोग तो बेड पे लेट के भी काम कर रहे हैं उल्टा सीधा, जैसा चाहे वैसा वो कीजिए कि अब आपको अपनी हेल्थ कैसे रखनी है वर्क फ्रॉम होम करके। या तो आप उठ के एक्सरसाइज करें, अच्छी चेयर लें और अपने कायरोप्रैक्टर से मिलें। और वीडियो को पूरा एंड तक देखिए, हमने काफ़ी सारे रिव्यूज़ पेशेंट की ट्रीटमेंट दिखाया है। आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ शेयर करें फ्रेंड्स के साथ, और अगर आपको अच्छा नहीं लगता तो भी आप शेयर करें फ्रेंड्स के साथ। थैंक यू। ये हमारे इंटर्न पुष्पिंदर। नेट पे देखा था, गूगल पे सर्च किया था क्रायोप्रैक्टर, बेस्ट क्रायोप्रैक्टर, एंड तो मुझे एक्टिव प्लस मतलब दिखा, तो फिर मैंने यहाँ सर को कॉल की, मतलब तो सर ने मुझे सब मतलब सर नहीं, कुछ नहीं सर। इवन मैंने 3-4 क्लिनिक से और मतलब पूछा तो वो पे करें 10,000, 15,000, 20,000 का बोल रही थी कि इंटर्नशिप के लिए पर मंथ। तो सर से बात हुई, इवन फिर मैं मुझे मतलब बहुत अच्छा फील हुआ, तो फिर मैं यहाँ मतलब आया और बहुत नहीं, हाँ जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं सर। इवन मेरा परसों बर्थडे मतलब 11 को बर्थडे था, सर ने बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया और बहुत फैमिलियर मतलब फील हो रहा है यहाँ पे। चलो अब दिखाओ। ये हमारी डॉली मैम। वेलकम व्यूअर्स, आज हमारे साथ में हैं, क्या नाम है उनका, धीरज जी। पहले मुझे 17 मैंने वीडियो देखा था यूट्यूब में, तो यूट्यूब के थ्रू मुझे मालूम चला कि कुछ ऐसा भी इलाज होता है जो हम लोग को नहीं पता था। जनरली हम एक्सरे करवाते थे, डॉक्टर पास जाते थे, डॉक्टर पेन देते रहता था, तो पेन किलर से कुछ समय के लिए तो आराम मिल जाता था, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए आराम नहीं मिलता था। तो फिर सर के बारे में जब देखा तो फिर मुझे लगा कि सही है। तो मेरी एक बार एक सेशन हो चुका है मेरा, उस सेशन से मुझे थोड़ा सा तो आराम मिला है। 5 सेशन मेरे टोटल हैं, तो 4 बचे हैं। ये ही इसका साइड है जो सबसे ज़्यादा टाइट है। इसी को जैसे मैं पुल करने की कोशिश कर रहा हूँ तो मुझे रेजिस्टेंस मिल रहा है। इजी, नीला छोड़ना पड़ेगा, धीरज इजी। तो मसल का है, उतना ज़्यादा आपको सामान उठाने में दिक्कत होती है। हाँ, उसी तरह से जो रिलैक्स, इजी, स्ट्रेट।
अब 2 शब्द व्यूअर्स के लिए बोलेंगे। से 2 वर्ड्स अबाउट यहाँ कैसे आए, कैसा लगा फर्स्ट सेशन? बेसिकली आया तो यूट्यूब के थ्रू ही यूट्यूब पे वीडियोस देख के एंड थोड़ा रिलैक्सिंग लगा है अभी पहले से बेटर है एंड जो फ्लॉज है वो तो क्लियर करवाने हैं तो जितना जल्दी हो जाए क्योंकि अभी वो एज भी नहीं है कि मैं ज़्यादा वेट करूँ, जरूर जितनी जल्दी रिकवरी हो जाए उतना बेटर है। जब किसी को मिल सकता है कोई चीज़ तो Exactly. छोड़ेगा क्यों? एंड मेरी फील्ड थोड़ी ऐसी है कि मेरे को ये प्रिकॉशंस लेने बहुत ज़रूरी है। ये प्रोफेशनल फोटोग्राफर है और हम जानते हैं कि काफ़ी सारे फोटोग्राफर्स को बैक प्रॉब्लम रहती है क्योंकि काफ़ी उनका जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं, कैमरास होते हैं, काफ़ी हैवी होते हैं। तो हम यही बताना चाहेंगे कि दोस्त आप पूरी तरह से ठीक हो जाओगे एंड कीप कंटिन्यू। जगह छेत्री, मैं सिक्किम पुलिस से हूँ। अभी मेरा ड्यूटी यूएसए में ही हूँ। ये मेरा प्रॉब्लम 2014 से हो गया। तो जगत को बैक में काफ़ी ज़्यादा टाइटनेस है, इसको ओवर प्रोनेशन है, इसके आर्चेस भी कम है और स्टिफनेस काफ़ी ज़्यादा है, इम्बैलेंस काफ़ी ज़्यादा है। तो जगत आज फर्स्ट टाइम आया है, हमने इसका ट्रीटमेंट किया है, असेसमेंट किया है, पता है